مسجد کی زمین کو ایکسچینج نہیں کیا جا سکتا، یہ وقف ایکٹ میں بھی لکھا ہے، شریعت میں بھی، اسلامی فقہ بھی ہے، تو اس کو کیسے ہم کو دیا جا رہا ہے وہ زمین، دوسری زمین؟ تو وہ مسلم نہیں ہے نا، سنی وقف بورڈ تیار نہیں ان کے ساتھ نہیں ہے، شیعہ وقف بورڈ ان کے ساتھ تیار نہیں ہے، جو لوگ یاچکا کرتے ہیں کوئی بھی نہیں ہے، یہ باہر سے آ گئے ہیں۔ مسلمان یقیناً غریب ہے، مسلمان کمزور ہے، ہندوستان کا مسلمان اتنا گیا گزرا گراوا نہیں ہے کہ وہ 5 ایکڑ زمین اپنے اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے زمین نہیں خرید سکتا اتر پردیش میں۔ یہ مسئلہ تو شریعت کے قانون کا ہے جی، کہ ہم نہ مسجد کو دے سکتے ہیں اور نہ مسجد کی جگہ کے بدلے میں کوئی دوسری جگہ لے سکتے ہیں۔ اب سلجھانے کا راستہ اپنانا چاہیے، الجھانے کا نہیں، اور انفارچونیٹلی کچھ بہت کم لوگ، آئسولیٹڈ لوگ ہیں، کب تھوڑے سے لوگ ہیں جو کہ پرووک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو اکسانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نمسکار، تال ٹھوک کے اسپیشل ایڈیشن دیکھ رہے ہیں آپ، میں ہوں سچن، اور اس وقت ایودھیا زمین وواد پر سپریم کورٹ فیصلہ بھلے ہی کر چکا ہو، کروڑوں ہندوستانیوں کو وہ فیصلہ جس میں ہندو بھی ہیں مسلم بھی ہیں سب کو منظور ہو گیا ہو، لیکن ایک بار پھر سے کل آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے پریس کانفرنس کی جاتی ہے، کہا جاتا ہے کہ ریویو پٹیشن دائر کی جائے گی، اور اس کے بعد آج بھی لگاتار یہی ہوتا رہا ہے کہ آخرکار کیوں اس معاملے کا نپٹارا نہیں، کیوں عام سہمتی نہیں بن پائی ہے۔ تو سب سے پہلے تال ٹھوکے میں آج کی جو بحث ہے اس کا سب سے بڑا مدعا، آج کی بحث کا سب سے بڑا مدعا یہ ہے کہ 5 ایکڑ پر مسلموں کے ساتھ چھل کب تک، کیونکہ 5 ایکڑ سویکار نہیں ہے، ریویو کے لیے جائیں گے، مسجد کی جو لینڈ ہے اسے جو ہے ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا، کئی ایسی چیزیں ہیں۔ ہم یہاں پر تال ٹوک کے جو تمام بڑے مہمان ہیں ان سے جو ہے آپ کا تعارف کرائیں گے، لیکن سب سے پہلے بتا دیں کہ آخرکار یہ بحث کیوں، کیونکہ خود کو مسلمانوں کا حمایتی بتانے والے سنگٹھن اور نیتاؤں کو یہ ذرا بھی راس نہیں آ رہا ہے۔ سپریم کورٹ کی طرف سے مسلمانوں کو مسجد کے لیے 5 ایکڑ کی زمین دی گئی، زمین کو اویسی نے خیرات بتا دیا، تو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے یہ بات اچھی طرح سے جانتے بوجھتے ہوئے کہ اس کی پنروچار اپیل سپریم کورٹ میں 100% اوندھے مگر جائے گی، پنروچار کی مانگ پر وہ اڑا ہے، فیصلے میں مسلمانوں کو پیڑت بتا رہا ہے۔ حالانکہ معاملے میں کئی پکشکار اس سپریم کورٹ کے خلاف اپیل نہ کرنے کی بات بھی کہہ رہے ہیں، اس لیے تار ٹوک کے اسپیشل ایڈیشن میں بڑی بحث، اور یہ 5 ایکڑ نے مسلموں کا کیا بٹوارا کر دیا ہے، کیونکہ سنی وقف بورڈ کہہ رہا ہے کہ وہ اپیل میں ساتھ، یعنی کہ ریویو میں ساتھ نہیں دے گا۔ وہیں اقبال انصاری کل جو بیٹھک ہوئی تھی اس میں موجود نہیں تھے، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ممبرز تھے، مولانا بدنی تھے، جو کہ کہہ رہے تھے کہ وہ ریویو میں جا رہے ہیں، تو ایسے میں کیا 5 ایکڑ نے مسلموں کا بٹوارا کرا دیا ہے؟ ہمارے ساتھ تمام مہمان موجود ہیں، ان سے آپ کا تعارف کرا دوں۔ ہمارے ساتھ ابھی ظفر یاب جیلانی بھی جڑیں گے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ سے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتا دوں ہمارے ساتھ کے شرما نظر آ رہے ہیں، بی جے پی کے راشٹریہ پروکتا، بہت بہت سواگت ہے آپ کا۔ ہمارے ساتھ وشنو شنکر ہیں جنہوں نے اس پورے معاملے کی پیروی کی، 40 دن تک کورٹ میں موجود رہے، وشنو بہت بہت سواگت ہے آپ کا۔ ہمارے ساتھ سبوہی خان ہیں جو کہ راجنیتک وشلیشک ہیں، لائر ہیں، اور ہمارے ساتھ کیپٹن سکندر رضوی ہیں، اسلامک معاملوں کے جانکار اور ڈیفنس میں رہ چکے ہیں، بہت بہت سواگت ہے سر آپ کا۔ ہمارے ساتھ شعیب عالم جمعی ہیں جو کہ اسلامک اسکالر بھی ہیں، ساتھ ہی ساتھ راجنیتک وشلیشک بھی ہیں، شعیب سواگت ہے آپ کا۔ نشانت ورما ابھی کچھ ہی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے، اور مفتی منظور ضیائی ہمارے ساتھ ممبئی سے منظور ہیں۔ سب سے پہلے کے شرما میں آپ سے شروع کرنا چاہ رہا ہوں، کل ملا کر کے یہ کچھ ایسے پیروکار ہیں، یا پھر ہم کہیں کہ دیکھیں ریویو کا حق سب کو ہے، لیکن ریویو میں جانا، یہ کہہ کر کے جانا، یہ بتا کر کے جانا کہ دیکھیے مسلموں کے ساتھ یا تو چھل ہوا ہے یا پھر ان کے حساب سے نیریٹو نہیں دیا گیا ہے، یہ کچھ اس طریقے کی بات ہے، یہ کہہ کر کے جانا کہ ہندو مسلم ایک بار پھر سے کرنے کی کوشش ہے، اور سر اسی کارن سے آپ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، کیا کہیں گے سر؟ یہ کون ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ سننی نہیں ہے، جن کے ساتھ اصلی پکشکار نہیں ہے، لیکن یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ابھی بھی مسلم کے ساتھ چھل ہوا ہے؟ دیکھیے سچن جی، جس دن یہ سپریم کورٹ کا ایتہاسک فیصلہ آیا، میں سمجھتا ہوں کیول ہندو اور مسلم بھائی ہی نہیں بلکہ 125 کروڑ ہندوستانیوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا اور اس فیصلے کا سمان کیا، اور سمان کرتے ہوئے سبھی نے جو ہے یہ سنتوش ویکت کیا کہ ایک بہت اچھا فیصلہ دونوں سماج کے بیچ سہانبھوتی بناتے ہوئے، سامنجس بیٹھاتے ہوئے دیا گیا ہے، اور اس دن اس کا سب نے ویلکم کیا۔
लेकिन हुआ क्या उसके बाद? ये जो आप घटनाक्रम देख रहे हैं, 7-8 दिन बाद जो आप एक दो लोगों के जो आपने बयान सुने, ये बयान उनके बयान हैं जिनकी रोजी रोटी इससे चलती है। मुझे आज एक बात कहने में कोई संकोच नहीं है सचिन जी, आज इस देश के मुस्लिम भाइयों या हिंदू भाइयों वो सब चाहते हैं शांति से रहें, लेकिन ओवैसी की राजनीति कैसे चलेगी? उनको तो हिंदू मुस्लिम जहर बोना है, इनके मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जो रोजी जो बैठे हुए हैं इनकी पंचायती दुकानदारी कैसे चलेगी, इनको भी कुछ ना कुछ कहना है, तो ये क्या करें? आपको याद होगा इसी परिणाम से पहले सुप्रीम कोर्ट में केस जब चल रहा था, हमसे पूछा जाता था कि यदि फैसला ऐसे आया तो, अगर फैसला वैसे आया तो आप क्या करेंगे, अगर फैसला वैसे आया तो क्या करेंगे। हम बार बार कहते थे कि देखिए जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला होगा वो सर्वमान्य होगा, सब उसको मानेंगे। और उस समय ये हमसे बड़े प्रश्न करते थे। एक और आरोप हमारे भाजपा पे लगता था कि साहब आप फैसला नहीं चाहते, आप इसलिए फैसला नहीं चाहते क्योंकि आपकी राजनीति इस पर चलती है। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं, फैसला आया हमने स्वीकार भी किया, और हम कह रहे जो सरकार जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, मैं सचिन जी जो भी उन्होंने ट्रस्ट बनाकर जैसे जैसे आदेश दिया है इसके अंतर्गत सरकार जो है निश्चित तौर से वही करने वाली है जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला। पर ये जो लोग जहर बोने की दो चार लोगों का, मैं पूरे मुस्लिम समाज को नहीं कह रहा हूं, पूरे मुस्लिम समाज ऐसे नहीं है इस देश के, आपको तमाम लोगों ने देखा और इसका सबूत दिया है, पूरे विश्व को सबूत दिया है कि किसी भी तरह का फैसला आने के बाद उसको सर आंखों पे लिया, एक कहीं चू बकस नहीं हुई। और यही इन लोगों का दर्द था कि ये ऐसा क्यों हुआ, इस कारण से वो इस तरह से पहले दिन से बेमतलब की बातें जिसका कोई औचित्य नहीं है लेकिन वो कहे जा रहे हैं, बयान दिए जा रहे हैं। अब वो सोच रहे हैं कि कुछ लोग भड़क जाएं, कुछ लोग ऐसे हो जाएं, लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूं इस देश में शांति व्यवस्था हमने बनाई है। और आप जैसे लोग क्या कहूं कि बहुत बड़ा तबका जिसमें ज्यादातर आप जैसे मुसलमान ही आते हैं, वो तो यही कह रहे थे ना कि जो भी उच्चतम न्यायालय का फैसला होगा फिर आप यूं कहें कि इसमें यू टर्न कैसा, या फिर ये जो दुकानें जो इसी तरह से चल सकती है इसी नैरेटिव से हिंदू मुस्लिम से, उनको बंद कराने के लिए तो आप लोगों को सबसे पहले आ जाना चाहिए। देखिए सचिन जी, मैं भावनात्मक बातें या खाली लफाजी करने के बजाय कुछ तर्कों पे और कुछ लॉजिक पे बात करूंगा। दो सवाल आपने अहम पूछे हैं, एक सवाल तो ये आपके टॉपिक का इशू है कि 5 एकड़ ज़मीन क्यों नहीं लेना चाह रहे आप, दूसरा सवाल ये है कि जब सुन्नी वक्फ बोर्ड या इकबाल अंसारी नहीं तैयार है तो बाकी लोग क्यों आगे बढ़ रहे रिव्यू पिटीशन के लिए। मैं आपको एक बात बताऊं कि रिव्यू पिटीशन डालने के लिए कोई ऐसा प्री कंडीशन नहीं है कि सिर्फ ओरिजिनल लिटिगेंट ही रिव्यू पिटीशन डाल सकते हैं। मिसाल के तौर पर सबरीमाला केस में 4 सिर्फ थे पिटीशनर, उसके बाद रिव्यू पिटीशन डाला गया है 61 लोगों ने अलग से डाला है जो सबरीमाला की लड़ाई लड़ भी नहीं रहे थे, तो टोटल 65 पिटीशन आए जो कि 90% ऑफ द टोटल रिव्यू पिटीशन आती है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड क्या दूसरे भी संगठन जा सकते हैं, इस बात की आजादी। ठीक है, ठीक है। दूसरा सवाल यह है कि जमीन क्यों नहीं ले रहे हैं, या जमीन के मामले में राजनीति क्यों हो रही है 5 एकड़। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में साफ तौर पर कहा है, और सचिन जी मैं अदालत के चूंकि सम्मान करता हूं इसलिए मैंने 1045 पन्नों का यह जजमेंट खुद लेकर के आया हूं और पढ़ता भी हूं, इसको लगातार पढ़ रहा हूं। मैं पूरा तो नहीं पढ़ा लेकिन 500-600 पेज पढ़ा मैंने। ठीक। इसमें सुप्रीम कोर्ट लिखता है कि ये एक्ट ऑफ रेस्टिट्यूशन है, जमीन देना एक्ट जो डोनेशन नहीं है, कंपनसेशन नहीं है, एक्ट ऑफ रेस्टिट्यूशन। रेस्टिट्यूशन का मतलब अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे तो रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है कि कोई चीज गलती से आपकी हमारे पास आ गई है, हम आपको उसको लौटाना चाहते हैं। सवाल उठता है ये कि आप मुझे वही चीज लौटाएंगे या किसी दूसरे की चीज दे रहे हैं। अच्छा मुझे एक बात बताइए, ठीक है आप रिव्यू में जाइए, किसने मना किया रिव्यू में बुनियाद जब पक्षकार जो है इकबाल अंसारी के लिए क्यों नहीं लागू होती, क्या वो कम मुसलमान हो जाता है, क्या वो कम ठगा हुआ छल महसूस करता है, या ये जो है दलील सुन्नी वक्फ बोर्ड के लिए क्यों नहीं लागू होती, या फिर उसको लगता है कि नहीं मामले के निपटारे में ज्यादा भलाई थी मुसलमानों की, जो आपको लगता है कि मामले के निपटारे में शायद ज्यादा भलाई नहीं थी मुसलमानों की, तभी तो आप इसको दोबारा इसको कंटिन्यू रखना चाहते हैं। देखिए सुन्नी वक्फ बोर्ड हो या इकबाल अंसारी हो या बाकी हाजी महबूब हो, जितने भी पक्षकार हैं, इन सब के जो खर्च हैं जो लड़ने का
1993 के बाद से लगातार ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ही उसका उठाया था। ये जफर याब जिलानी साहब ने कल पूरे ऑफिशियल स्टेटमेंट कहा और सबने इसको माना कि हाँ, तो जब एक संगठन यहाँ से पूरे ये लड़ाई लड़ रही है, जाहिर सी बात इन पक्ष खर्च उठाना कोई खरीद लेना थोड़ा ना होता है सर। खर्च उठाने का मतलब ही होता है ना कि किसी मुकदमे के फैसले तक आप उसका खर्च उठाते हैं। इसका मतलब आप इंटेंशन ये थे कि ये चाहते नहीं थे कि आप इसका खर्च, ठीक है। मेरे साथ जफर याब जिलानी जुड़ गए हैं लगता, ठीक है, क्योंकि उन तक आवाज पहले नहीं जा रही थी। मैं एक बार उनसे वही सवाल करूंगा। नहीं, ठीक है, साहब ने कहा है कि मैं नहीं जा रहा हूं। बहुत अच्छी, मैं इसी पॉइंट को सुबुही में इसी पॉइंट को आगे ले जाना चाह रहा हूं। नो, एक सेकंड सर, आपका पॉइंट दिया ना, मैं उसी पॉइंट से उठा रहा हूं। सुबुही जब ये कहते हैं कि इकबाल अंसारी इंटरेस्टेड अगर नहीं है इसमें पार्टी बनने के, रिव्यू की पार्टी बनने के लिए, या फिर ये कहते हैं सुन्नी जो कि एक पार्टी थी लगातार इस केस को लड़ रहा है, और ये फिर इसमें तर्क देते हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तो खर्चा दे रहा था इन सबको लड़ने के लिए, तो खर्चा दे रहा था मतलब इसलिए खर्चा दे रहा था ताकि ताउम्र इसका निपटारा ना हो। इसका मतलब मोटिव यही था ना कि निपटारा हो गया, पार्टी चाहती नहीं है इसको दोबारा लेकर के जाया जाए, लेकिन बोर्ड को पढ़िए क्योंकि ना 3 में ना 13 में, लेकिन बोर्ड को जरूर हिंदू मुसलमान आगे लेकर के जाना है। एक सेकंड, नहीं, ठीक है, सुबह ही नैरेटिव यही हुआ क्या जी? सचिन देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बोलती हूँ कि आप जो आ रहे हैं, जो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने बन रहे हैं, आप उनका ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, आप ओएसी साहब का उठा के देख लीजिए, या आप ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का उठा के देख लीजिए। ओएसी साहब तो अपनी एक स्टेटमेंट से एक्सपोज हो गए कि मुझे मेरी मस्जिद वापस चाहिए। जो इन लोगों की ये मानसिकता है, मेरी इस्लाम, मस्जिद, कुरान, ये सब किसी की बपौती नहीं होते हैं, ये सबके होते हैं। तो पहली बात तो ये मेरी वर्ड से ये मुसलमानों को भी अपना एक बपौती मानते हैं और सिर्फ वोट बैंक पॉलिटिक्स करते हैं। मैं आपको एक बात और बोलना चाहती हूँ कि इस स्टेटमेंट से और इस एक्ट से हिंदुस्तान के मुसलमानों के आगे ओएसी साहब भी और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भी दोनों कंप्लीटली एक्सपोज हो गए हैं, क्योंकि जो मुसलमान ये देख रहा है जो कि एक सर्वसम्मति से आया हुआ फैसला, जो एक्चुअली में सही मायने में सेक्युलर फैसला है, हर धर्म की भावनाओं का भी ध्यान रखा गया है और सारे पॉइंट्स को एक्चुअली प्रॉपरली एक्नॉलेज किया गया है, उस जजमेंट के भी खिलाफ ही आके ये प्रूव कर रहे हैं कि इनको सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की भावनाओं से खेल के अपनी राजनीतिक रोटियां सेकनी होती हैं। हिंदुस्तान का मुसलमान ये देख रहा है कि कहीं भी महिला सम्मान के ऊपर अगर कोई कानून बनता है, ट्रिपल तलाक, तो ये बोलते हैं मुसलमानों को फंसाया जाएगा। हिंदुस्तान का मुसलमान ये देख रहा है कि राष्ट्र सुरक्षा के ऊपर कोई काम होता है, NIA को स्ट्रांग करने के लिए कुछ होता है, तो ओएसी साहब संसद में खड़े होकर कहते हैं मुसलमान लड़कों को फंसा दिया जाएगा। NRC के ऊपर कोई काम होता है तो कहते हैं मुसलमानों को से निकाल देंगे। तो ये सबको दिख रहा है, कोई पढ़ा लिखा मुसलमान अब इस देश का बेवकूफ नहीं है कि जहां पे भी डेमोक्रेटिक स्टेटस और कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी की बात आती है इस देश में, तभी ये लोग एकदम हिंदू मुस्लिम करने के लिए कूद जाते हैं। आज तक कभी हिंदुस्तानी मुसलमानों की पढ़ाई की तो ठेकेदारी इन्होंने ली नहीं, उनकी अपलिफ्टमेंट की तो ठेकेदारी इन्होंने ली नहीं, एम्पावरमेंट की ठेकेदारी इन्होंने ली नहीं, सिर्फ मंदिर मस्जिद और इमोशनल मुद्दा करके मुसलमानों में फियर साइकोसिस क्रिएट करके एक विक्टिम कार्ड खेल के सिर्फ अपनी राजनीति चमकानी है इनको। एक और मैसेज मैं हिंदुस्तानी मुसलमानों को देना चाहती हूँ कि पूरी दुनिया से अभी भी ये लोग रिव्यू डालने के नाम पे इन्होंने चंदा जमा करना स्टार्ट कर दिया है। पूरी दुनिया से माइनॉरिटी के नाम पे, जकात के नाम पे पैसा लेकर आते हैं, अपने बड़े बड़े महल खड़े कर रखे हैं, और आप मुसलमान, हिंदुस्तानी मुसलमान आज भी एक बहुत दुखद स्थिति में है जिसको इस्तेमाल कर करके ये लोग अपनी राजनीति कर रहे हैं। शोएब आलम जमाई, ठीक है, और मैं एकदम मुफ्ती मोहम्मद जे को भी लेकर के आता हूँ, मेरे साथ वो भी गए थे अयोध्या। नहीं, मैं एक सेकंड आप दीजिए काउंटर दीजिएगा सर, और भी पैनलिस्ट है, एक एक करके सब पैनलिस्ट लूं, वापस आता हूँ। तो मुफ्ती मंजूर जियाई, यहां पर कहीं ना कहीं एक्सपोजे करने की बात आप लोगों पर आती ना जिम्मेदारी, जो धार्मिक सौहार्द के लिए जगह जगह कहां कहां घूम रहे थे, जो पूरे सामाजिक सौहार्द का जो है पूरा कच्चा चिट्ठा लोगों तक पहुंचा रहे थे कि आखिरकार मुसलमान चाहता क्या है, क्या ये चंद कुछ बोर्ड मेंबर्स या फिर कुछ लोग, ठीक है आप रिव्यू कीजिए, आप किसी चीज से जो है आप नहीं इत्तफाक रख सकते हैं, लेकिन सर इस मुस्लिम पॉलिटिक्स का सिर्फ यही चेहरा है क्या, यही नुमाइंदगी है सिर्फ मुस्लिम पॉलिटिक्स की जो इस वक्त जो देश देखने को मिल रहा है, क्योंकि देश ने तो क्या वर्डिक्ट दिया वो तो सुन्नी वक्फ बोर्ड भी जान रहा है और इकबाल अंसारी भी कह रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि आपके साथ और पूरी टीम हम लोगों ने अयोध्या का दौरा किया, पूरे हिंदुस्तान का दौरा किया, और खुसूसन महाराष्ट्र में होता हूं तो मैंने पूरे महाराष्ट्र का दौरा करके अमन और शांति की अपील की। मुस्लिम समाज का पूरा तबका इस बात के लिए आमादा था कि हम लोग अमन और शांति का माहौल बना के रखेंगे, किसी किस्म के किसी भी अफवाह पर ध्यान नहीं देंगे और किसी किस्म के इश्यूज़ को हम लोग बायकॉट करेंगे। ये सारे मसले हम लोगों ने बड़े सब्र और तहमुल के साथ बर्दाश्त किए हैं, इस बात के गवाह आप भी हैं और हम सभी हैं,
और मुल्क यकजहती के साथ आगे बढ़ रहा है और मुल्क के सारे लोग 130 करोड़ आवाम जितनी हैं इस बात से मुत्तफिक हैं कि चलो जो भी मामला हुआ लेकिन हमने अपने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। बात जहां हो जाती है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर में जो इश्यूज आए हैं और लोगों ने रिव्यू पटिशन की बात की है, तो मैं एक बात बताना चाहूँगा अपने व्यूअर को, आपके व्यूअर को भी और हमारे तमाम जिम्मेदार पैनलिस्ट से भी, कि भाई साहब सबसे इम्पॉर्टेंट ये हो जाता है कि अवैसी साहब कुछ बोलेंगे, मुफ्ती ज़ियाई कुछ बोलेंगे, ये मुफ्ती ज़ियाई का बोलना और अवैसी साहब का बोलना या किसी और साहब का बोलना ये इम्पॉर्टेंट नहीं है। पटिशनर्स, मैं कल इकबाल अंसारी से बात कर रहा था, बहुत देर तक मुसलसल बात हुई, तो उन्होंने कहा मुफ्ती साहब हम बिल्कुल रिव्यू के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है, हम उसमें नहीं जा रहे हैं। बाकी और बहुत सारे पैनलिस्ट जो अपने जिम्मेदारान हैं वो कह रहे हैं कि हम रिव्यू के लिए नहीं जा रहे। लेकिन बात ये जमहूरियत की है कि ये मुल्क जमहूरी मुल्क है जिसमें हर एक को इस बात का इख्तियार है कि अगर कोर्ट के फैसले उसके दिलों को तकलीफ पहुंचा रहे हैं, और यकीनन है कि मुसलमानों के दिलों को, देखिए एक के फेवर में फैसला आता है तो एक को तकलीफ कहीं ना कहीं होती है, लेकिन उस तकलीफ को हम लोगों ने सबने दिल में रखा, उसको उजागर नहीं किया और इस बात का एहसास भी नहीं होने दिया दुनिया को कि हम तकलीफ में हैं। लेकिन बात जमहूरी मुल्क की जहां है तो जमहूरियत के एतबार से हासिल है, आस्था का नहीं है, ये तो संविधान का विषय है, और 70 साल से जो जुडिशरी का विषय चल रहा था कि देखिए आस्था का नहीं है संविधान का विषय, वो विषय जब चला जिस कम्युनिटी ने, हम ये कह रहे हैं कि हिंदुओं ने सेलिब्रेशन किया सिर्फ इतने के लिए सामने वाले के लिए, ये ना हो कि कोई हारा है, ना कोई हारा है ना कोई जीता है, वहां पर सर दो तीन दिन में वो कहते थे कि चैलेंज आप लोगों को है कि क्या आप मानेंगे, वो यहां पर कह देते हैं कि आई वॉन्ट माई मस्जिद बैक, वो लोग जो कहते थे कि जो भी फैसला होगा मुझे मंजूर होगा, वो यहां पर आज ये कह रहे हैं कि मस्जिद के अलावा कुछ और मंजूर नहीं होगा। सर मुझे एक बात बताइए कि ये चिढ़ाना नहीं है तो और क्या है, या फिर ये संविधान का मजाक उड़ाना नहीं तो और क्या है, जब आप कहते हैं कि शरिया के लिहाज से अब हमें ये मंजूर नहीं है। नहीं सचिन भाई, थोड़ा सा जो कि जो लोग ये कह रहे हैं कि हमें मेरी मस्जिद वापस चाहिए वो पटिशनर नहीं है, जो लोग ये कह रहे हैं कि हमें हमें मस्जिद दे दीजिए वो पटिशनर है, अगर उनको इतना ही अगर दर्द है तो यकीनन है वो रिव्यू की तैयारी करावे, अपने एडवोकेट के एक पैनल को जमा करें, वो किस तरीके से वो जाएंगे, एक मेंबर का बोलना ये अलग मुद्दा है, लेकिन वही तो कह रहा हूं ना सर, उन्हीं को तो एक्सपोज करने का जिम्मा आपका बनता है ना, मैं वही तो कह रहा हूं ना सर, उन्हीं को एक्सपोज करने का जिम्मा तो आपका बनता ना, फिर तभी मैं आप लोगों को कहता हूं कि या फिर वो लोग सच्चे मुसलमानों के दैसी या फिर आप लोग, ठीक है शोएब जमा, उसके बाद मैं विष्णु आपके पास, मैं कंफ्यूजन क्लियर कर दूं, 1961 में कोर्ट के ऑर्डर से परमिशन करके ये मामला पूरे मुसलमान कम्युनिटी की तरफ से दायर किया गया, समझ गए, सुनिए ना, तो पूरे मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से दिया गया, तो सिर्फ ये पश्चकार की आप बात मत कीजिए, अगर वो नहीं भी जाएंगे किस लिए, मुझे एक बात बताइए, कोई भी मुझे एक बात बताइए, अच्छा विष्णु जैन, विष्णु जैन दो चीजें जा सकते हैं, क्या सिर्फ इतना भर कहने से 1961 तक तमाम याचिकाएं अलग थी, नहीं एक सेकंड, 1961 तक तमाम याचिकाएं अलग थी, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड सभी मुसलमानों की तरफ से मस्जिद का ये केस लड़ने के लिए तैयार है और ये सब वकालत करेगा, तो क्या मुसलमानों के ये सर्वे सर्वा हो जाते हैं, क्या फैसला आने के बावजूद अब ये शरीयत का हवाला देते हैं और ये सब बाद में लोगों को ये कह के क्या ये भ्रामक कहना नहीं है कि भैया ये तो कहा ही नहीं है कि यहां पर नहीं बाकायदा ये तो भ्रामक बयान देना नहीं है, मैं क्यों ना मानूं हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, जब विष्णु जैन जब वो पूरी जजमेंट का कल 10 पॉइंट में हवाला देते हैं लेकिन वो ये हवाला नहीं देते हैं जो कि कोटेड था, मैंने आपसे पूछा कि जिसमें लिखा है कि मस्जिद वाज बिल्ट ऑन नॉन इस्लामिक हिंदू स्ट्रक्चर, जब ये लिखा है मस्जिद वाज बिल्ट ऑन नॉन इस्लामिक हिंदू स्ट्रक्चर तो उसमें मस्जिद रह कहां जाती, मुझे एक बात बताइए जिस मस्जिद की लैंड की बात कर रहे हैं विष्णु जैन, मैं दो बात बताऊंगा और अभी ये एक्सपोज हो जाएंगे, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह इनकी कॉन्स्पिरेसी जो आज इनके मुंह से निकल गई आपके सामने कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इन लोगों को फंड कर रहा था, ये बहुत सीरियस बात है, इसको लाइटली मत लीजिए, इसका मतलब ये है ये सुप्रीम कोर्ट की अवमानना है, मतलब जो 6 लोग सुप्रीम कोर्ट में पार्टी थे वो पीछे से फंडिंग हो रही थी, और आज जो ओवैसी साहब ने स्टेटमेंट दिया है लोगों के सामने मीडिया के सामने आके, मैं कल से बात कह रहा हूं कि बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी है, ये उन लोगों को भड़का रहे कि वो लोग आगे रिव्यू फाइल करें, ये कॉन्स्पिरेसी है, बिल्कुल कॉन्स्पिरेसी है, क्योंकि आप जो आदमी लड़ना नहीं चाहता उसको फंडिंग करने के लिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ ये सब ऑथराइज्ड है, ये सुप्रीम कोर्ट ऑल इंडिया मुस्लिम आपको नहीं तो नहीं तो सर नहीं तो आप लिटिगेशन पार्टी शरिया लॉ भी कहते हैं नहीं तो सिकंदर रिजवी, अगर ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है जो कि विष्णु कह रहे जो कि साफ नजर आ रहा है, अगर ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है वरना आप देखा, अगर आपको लगता है वरना आप ये नहीं कहते, दबाव हो जाता है क्या सामने वाला आपका, क्या मतलब जिसे कहें कि सामने वाला आपका खादिम हो जाता है कि जब तक वो जिंदा रहेगा आप कहेंगे वो केस लड़ता रहेगा, एक सेकंड
भाई शोएब आलम, शोएब आलम, शोएब आलम, शोएब आलम, शोएब आलम, शोएब आलम कितने सीरियस होते ना शोएब आलम। अच्छा ठीक है, अगर ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है, अगर ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है, अच्छा ठीक, एक सेकंड, एक सेकंड, अब आप आ रहे हैं नहीं सर, अभी आप कह रहे थे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इनको पैसा दे रहा था, ये सबसे तो मैं क्यों ना मानू। एक सेकंड, एक सेकंड शोएब, एक सेकंड, एक सेकंड, निशांत वर्मा का एक कमेंट बाकी, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, विष्णु एक सेकंड, नहीं नहीं मैंने आपको कहा ना सिकंदर इज भी आपका नाम है, सिकंदर इज भी आपका नाम है, नहीं है ना। जब ये कहते हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पैसा दे रहा था, वो जिसके लिए पैसा दे रहा था, जिसका केस लड़ रहा था, वो आदमी केस हारने के बाद, हारने इन द सेंस कि उस केस के निपटारे के बाद नहीं चाहता मैं दोबारा जाऊं, ये उसके साथ मुस्लिम कार्ड भी खेलते हैं सर, ये उसके साथ शरिया कार्ड भी खेलते हैं, फिर उसके बाद कहते हैं कि ये शायद अच्छे मुस्लिम ही नहीं है, क्योंकि वहां पर जजमेंट का एक, वो जब मैं कहते हैं कि वहां मस्जिद थी नहीं, वो तक भी धमकाते हैं। मैं क्यों ना मानूं, फिर सुबह ही कह रही है कि इसके पीछे एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी हो सकती है, जो कि उससे पहले था कि अगर ये केस बंद हो गया तो क्या ये सो कॉल्ड फंडिंग हिंदू मुसलमान तमाम चीजों पर होती थी, वो भी बंद हो जाएगी। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जो अभी साजिश की बात हुई है कि साजिश हुई है, पैसा दिया जाता था, जरा इसको देखिए कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड हो या बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी हो, जरा देखिए उनको पैसा कहां से आता होगा। बिल्कुल ये इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है, मैं बता दूंगा आपसे, मैं पहले भी बात को कहता आया हूं, ये हल्का मामला नहीं है। अभी उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि पैसा दिया जाता था इनको लड़ने के लिए, जब ये चीज प्रूफ हो चुकी है कि वो वहां पर जो नीचे पाया गया है वो हिंदू संस्कृति से था, वो हिंदुओं की जगह थी, वो चाहे घर इस्लामिक में सर बौद्धिस्ट भी आ सकते हैं, नहीं नहीं, और एक सेकंड, एक सेकंड, आप गलत कोट नहीं करेंगे, आप गलत कोट नहीं करेंगे, आपके पास भी जजमेंट है, इनके पास भी है, ठीक है, नहीं नहीं, एक सेकंड, सिकंदर रिजवी, किसी सिकंदर रिजवी उस तोड़ करके, सिकंदर रिजवी उसके उसके बाद में निशांत के पास आऊंगा, ठीक है, हां बोलिए। आप जो मस्जिद तोड़ के बनाई गई थी उस जगह को, चाहे आप बुद्धिस्ट कह लो, चाहे आप हिंदुस्तान कह लो, वो मस्जिद नाजायज थी शुरू से, जब से उसकी बुनियाद रखी गई थी, अब वो मस्जिद नहीं रही है तो उस जमीन को इनको हवाला कर देना चाहिए था, उसमें ये कहा था सुप्रीम कोर्ट में, ये कहा था नीचे रखिए रखिए रखिए, अभी अभी मस्जिद नाजायज रखिए रखिए रखिए, मैं आप बोल रही बात बोल रहा, आप दिखाइए, सबसे पहले रखिए, अब आप मस्जिद नाजायज से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कहा मुझे दिखाइए, अच्छा एक सेकंड, ये मस्जिद ओके ओके ओके, एक सेकंड शायद शायद मुझे छोटा सा ब्रेक लेना है, ठीक है, आप सुनिए सुनिए सुनिए, एक सेकंड एक सेकंड, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इसको तो हिम्मत नहीं दिया, नहीं नहीं इसको तो सिकंदर इसमें, सिकंदर एक सेकंड, नहीं शोएब आलम, शोएब शोएब एक सेकंड, शोएब शोएब, और इस वक्त मेरे साथ जफर याद दिलानी जुड़ गए हैं, जैसा कि हमने आपको वादा किया था ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से कि वो हमारे साथ कुछ ही देर के लिए मौजूद हैं और वो डिबेट का हिस्सा नहीं बनेंगे, इसलिए मैं उनसे कुछ सवाल करना चाहता हूं। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से, जिसमें यह फैसला लिया गया था कि हां ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड रिव्यू के लिए जाएगा। सर सबसे पहला मेरा सवाल तो जफरयाब साहब यही है कि फैसला आने से पहले तक जब तमाम पक्ष और तमाम पक्षकारों की तरफ से यह कहा जा रहा था कि जो भी उच्चतम अदालत का फैसला होगा सर वो मंजूर होगा, एक हफ्ते के भीतर ऐसा क्या चेंज आता है कि उसे रिव्यू या चैलेंज करने की जो है आप लोग जो है सहमति बनाते हैं, ये एक जिसे कहते हैं स्टैंड में फर्क क्यों सर? देखिए आप लोगों को शायद याद नहीं रहता है कि रेजोल्यूशन की लैंग्वेज क्या है, हमने प्रेस रिलीज दिया था और 12 अक्टूबर की मीटिंग में भी यह तय हुआ था कि हम सुप्रीम कोर्ट का आखिरी फैसला कबूल करेंगे। आखिरी फैसला अभी ये इसलिए नहीं है कि संविधान में ही कहा लिखा है कि अगर कोई आदमी एग्रीव्ड है सुप्रीम कोर्ट के किसी ऑर्डर से तो वो उसके में रिव्यू कर सकता है। इसके अलावा सिविल प्रोसीजर कोर्ट जिसके तहत सारे मुकदमात होते हैं उसमें है मौजूद कि अगर कोई एग्रीव्ड है तो रिव्यू कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट रूल से भी रिव्यू का प्रोविजन है। तो ये आखिरी फैसला हम इसको नहीं मानते हैं, रिव्यू इसलिए हम कर सकते हैं, हमारा ये राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है और सिविल राइट भी है, तो ये आखिरी फैसला हमारी नज़र में नहीं है। क्या आप ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को यहाँ ये कहते हैं कि ये मुस्लिमों को रिप्रेजेंट करते हुए, या आप अगर इस केस के फैसले से इत्तफाक नहीं रखते हैं तो उसको
रिप्रेजेंट करते हुए होल सोल बॉडी रह जाती। भले इसमें सुन्नी वक्फ बोर्ड आपसे एग्री नहीं करता है कि वो इसमें आप पार्टी बनता है या फिर वो रिव्यू के लिए रेडी होता है, भले एक बार अंसारी कहते हैं कि हमें वो फैसला मंजूर है, क्योंकि एक वक्त पे तो मुझे याद पड़ता ना कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तो सारी याचिकाओं को एक साथ इसलिए ही लेकर के गया था कि वो इन सब याचिकाओं को एक साथ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के बैनर तले आगे लड़ सके। जब वो पार्टीज ही नहीं चाहती अब आगे लड़ना, तो सर किस स्टैंड से जो आपको लगता है कि आपको आगे बढ़ना चाहिए? देखिए, पहली बात तो आप ये समझ लें कि जो आप लोग ये अक्सर जब से मोदी जी आए हैं कहते रहते हैं कि पर्सनल बोर्ड रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं है, ठीक है, हम आपके उसको डिस्प्यूट करने के लिए ना तो प्रूव करने के पाबंद हैं ना डिस्प्यूट करने की हमें ज़रूरत है, आप जो चाहे कहते रहें। मुसलमान अगर हमारी बात को सुनता है, मानता है, तो हम अपने आप को रिप्रेजेंटेटिव बॉडी या ये कह लीजिए कि एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी के तौर पर काम कर रहे हैं और करते रहेंगे। जहाँ तक इसका ताल्लुक है, कुछ लोग और बहुत से मुसलमान पर्सनल लॉ बोर्ड में शामिल नहीं हैं, लेकिन वो भी अगर इससे इत्तेफाक कर रहे हैं, मसलन बम्बई के जो वहाँ एक अलग तंजीम है सुन्नत वल जमात की, वो भी ख़त लिख के एश्योर कर रही बोर्ड को कि आप रिव्यू करेंगे तो हम आपके साथ हैं। शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के मौला यासू अब्बास साहब पहले भी बयान दे रहे हैं कि जो पर्सनल लॉ बोर्ड तय करेगा हम उसके साथ हैं, और बाद में बयान दे रहे हैं। कुम्मी साहब ने आज ही मुझसे कहा कि जो आपने तय किया हम आपके साथ हैं। तो इसलिए ये चीज़ हमारी नज़र में इसकी कोई अहमियत नहीं है कि कौन रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है कि नहीं, क्योंकि हम पार्टी नहीं हैं। पर्सनल लॉ बोर्ड सिर्फ पैरोकारी कर रहा है और वो करेगा। जहाँ तक पार्टीज़ का ताल्लुक है, आपने दो नाम लिए सुन्नी वक्फ बोर्ड का, ठीक है, सुन्नी वक्फ बोर्ड आना चाहे तो हम उसको कंपेल नहीं कर रहे हैं। अकबाल साहब अगर चाहेंगे तो आएंगे, नहीं चाहेंगे तो नहीं आएंगे। लेकिन जो और फरीकें हैं अगर वो तैयार है और एक फरीक भी तैयार है तो रिव्यू करने के लिए हम जा सकते हैं। हमारे पास हैं फरीकें, हमने नाम भी कल बताए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और आप चाहें तो आज भी बता सकते हैं कि जो लोग तैयार हैं और रिव्यू करने के लिए उनकी तरफ से जाएंगे हम। तो इसलिए ये चीज़ गैर किसी को अहमियत नहीं है कि सुन्नी वक्फ बोर्ड तैयार नहीं है। सुन्नी वक्फ बोर्ड एक पार्टी है, ये भी कहना गलत है कि मेन पार्टी है। प्लेंटिव सब ये बराबर के होते हैं, नंबर एक पे जिसका नाम आ जाए उसको लोग याद रखते हैं, उसी के नाम से केस चलता है। लेकिन ये रिप्रेजेंटेटिव सूट है जिसमें सिविल कोर्ट में जहाँ दाखिल हुआ था वहाँ बाकायदा गजट नोटिफिकेशन होकर लोगों से मांगा गया था कि जो लोग फरीक बनना चाहे बन जाए, और फिर कोर्ट ने इसको डिक्लेयर किया कि इसको रिप्रेजेंटेटिव सूट है ऑन बिहाफ ऑफ इंटायर मुस्लिम कम्युनिटी। इसलिए पर्सनल लॉ बोर्ड हो या एक्शन कमेटी हो या कोई और तंजीम हो, जमीयतुल उलमा हो, वो भी रिव्यू कर रहे हैं। वो सब एंटाइटल हैं मुस्लिम कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए, और उस पर पटिशनर ही जा रहे हैं। अभी तो कोई बाहर का आदमी जा नहीं रहा है। अगर जो सबरी वाला केस में दर्जनों लोग वो थे कि जो पार्टी नहीं थे, उन्होंने रिव्यू किया और सुप्रीम कोर्ट ने एंटरटेन किया और सबरी वाला के केस के जजमेंट को सेवन जजेस को रेफर कर दिया, तो वहाँ तो आप लोगों को कोई चीज़ ये नज़र नहीं आती है कि भाई कौन चला गया, कौन पार्टी था, कौन दूसरी लोग आ गए। मुसलमानों के बारे में आप ये नई नई बातें करते हैं। नहीं सर, मेरा वो तर्क नहीं था। ये आपका संवैधानिक राइट है, बहुत अच्छी बात है सर, आप जाना चाहते हैं, मैं उसको चैलेंज नहीं कर रहा। मैं ये कह रहा था कि जब वो जो तैयार नहीं है, जिसका दो नाम आपने लिए, दो नाम मैंने लिए, एक सुन्नी और वक्फ बोर्ड और दूसरी तरफ से इकबाल अंसारी, जब उनसे बात की जाती है तो उनका रीजन ना जाने का वो ये कहते हैं कि 70 साल से चला आ रहा मुकदमा, जो कि हिंदू मुस्लिम विवाद कहें या कुछ कहें इस पर आधारित था, जब वो हो गया एक विवाद का फैसला, अब उसे दोबारा ले जाकर के क्या तनाव को बढ़ावा देना नहीं होगा इसका मकसद? नंबर एक, नंबर दो, उस चीज को इसलिए हवा दी जाती है जब मौलाना बदमी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आते हैं, वो ये कहते हैं हमें ये तो मालूम है कि इस रिव्यू पिटीशन का क्या होगा, फिर भी हम रिव्यू करेंगे, तो फिर मैं इसका क्या मैसेज मानूं सर? देखिए, भारत के संविधान में फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन हर एक को हासिल है, डिसेंट करने का राइट भी हर एक को हासिल है। हम कतई इसके लिए जवाबदेह नहीं है के सुन्नी वक्फ बोर्ड के चेयरमैन क्या कहते हैं और इकबाल अंसारी साहब क्या कहते हैं। हम अपने बारे में तय करने के लिए इंडिपेंडेंट हैं, हमने तय किया है। हम इस पर मीडिया का वक्त न ज़ाया करना चाहते हैं ना अपना वक्त ज़ाया करना चाहते हैं कि वो क्या कहते हैं हम जवाब दें। हमसे पूछिए कि हाँ आप क्यों गए हैं, हम बताएंगे आपको कि हम क्यों गए हैं, हमारा संवैधानिक अधिकार आपने मान भी लिया है, तो हम इसमें नहीं पढ़ते हैं कि किसने क्या कहा। हमारा अधिकार है, इसलिए हम जा सकते हैं और इसलिए हम जाएंगे। मदनी साहब ने क्या कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस मीटिंग के बाहर, हम कतई उसके लिए जवाब देने हैं। और हम अपनी जगह पर ये समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस इंडिपेंडेंट होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस इम्पार्शल होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस लॉ एंड जस्टिस की बुनियाद पर फैसला करते हैं, और ये हो चुका है माजी में
कि जब सुप्रीम कोर्ट के जजेस कुछ केसेस में बताया गया कि आपसे गलती हुई है तो उन्होंने अपनी गलती मानी है और कहा है कि सुप्रीम कोर्ट को इनफेलिबल नहीं है, सुप्रीम ज़रूर है इनफेलिबल नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट के अल्फाज हैं। इसलिए हम जाएंगे और देखेंगे, कोशिश करेंगे, उसके बाद फैसला जो भी हो, हमारा भरोसा है, हर मुसलमान का अकीदा है कि फैसला, कोशिश करना हमारा काम है, फैसला हमारे हक में हो या हमारे खिलाफ हो ये ऊपर वाले के अख्तियार। ठीक है सर, मैं अंतिम सवाल एक पूछना चाहता हूं। जब ओवैसी साहब ये कहते हैं कि खैरात में ली हुई जमीन हम नहीं लेंगे, और आपको कहना कि कल जो 10 पॉइंटर्स आप देते हैं, आप कहते हैं कि इस कारण से, जो 10 पॉइंटर्स में एक पॉइंट ये था, आप कहते हैं कि 1528 से 1949 तक यहां मस्जिद थी, और वक्फ एक्ट भी ये कहता है कि मस्जिद की जमीन जो है नॉन ट्रांसफरेबल है, वो ट्रांसफर नहीं की जा सकती है, तो सर फिर जजमेंट में ये भी तो क्लियरली कहीं ना कहीं मेंशन है ना कि दिस मस्जिद वाज बिल्ट ऑन नॉन इस्लामिक हिंदू स्ट्रक्चर, तो जो पहले ही नॉन इस्लामिक हिंदू स्ट्रक्चर पे बना हुआ है सर, वो मस्जिद हुई कैसे? गलत, ये आप गलत कह रहे हैं, ये नहीं मेंशन है उसमें। मेंशन ये है कि एएसआई की रिपोर्ट में ये आया है कि 12th सेंचुरी में वहाँ जो स्ट्रक्चर था वो नॉन इस्लामिक था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा है कि 12th सेंचुरी से लेकर और 16th सेंचुरी तक 300 साल में वहाँ क्या रहा है, ये एएसआई की रिपोर्ट में नहीं आया है। सर लेकिन एएसआई की रिपोर्ट में ये तो आया ना कि उससे पहले यहाँ पर, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने फाइंडिंग दी है कि मंदिर का डिमोलिश होना साबित नहीं होता। नहीं सर, उससे पहले भी तो खैर जी चलिए ये उसका हिस्सा है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमसे बात की और इन सवालों का जवाब दिया। खैर आपने इन चीज़ों का जो आपने कहा कि वो मौलाना मदनी क्या कहते हैं, मैं इसे नहीं जान सकता, लेकिन निशांत वर्मा आपसे ही छोड़ा गया था, लेकिन मैंने ये सवाल इसलिए पूछा जफर याब जिलानी से जो ये कहते हैं कि वो लोग राजनीति कर रहे हैं, जब मैं ये कहता हूँ कि इसे राजनीति में आपकी क्यों ना मानूं, जब ये कहते हैं वो पार्टी कह रही है कि मैं इसे आगे नहीं ले जाना चाहती, वो पार्टी कह रही है कि इससे हिंदू मुस्लिम फैब्रिक जो है नुकसान होगा, आपने एक वक्त पे मुझे हेल्प किया था या मुझे कहा था कि आप केस लड़िए, अब मैं आगे लड़ना ही नहीं चाहता, मेरा केस फाइनल होगा, फिर भी आप कह रहे हैं कि आप उनके जो है भले वो मुस्लिम कार्ड खेल करके कहिए चाहे आप शरिया कार्ड खेल के कहिए, केस तो हम लड़ेंगे, कोई साथ होना हो, ये कैसी रिप्रेजेंटेशन हुई जी? अंसारी साहब को तो थोड़ी देर के लिए साइड में कर दिया जाए डिस्कशन में, क्योंकि उन्होंने अपना खुद का फाइनल फैसला सुना दिया कि वो आगे नहीं जाना चाहते, लेकिन इस प्रोनाउंसमेंट ऑफ जजमेंट के दिन से पहले मैं लगातार हर जगह ये एक बात रखता आया हूँ कि यहाँ दो मसले हैं, एक जमीन का मसला है और एक उसके ऊपर जो स्ट्रक्चर था जिसको गिराया गया और जो नया स्ट्रक्चर बनाने की मुहिम है जिसको हम राम मंदिर कहते हैं, इन दो बातों का मामला अलग है। वो दोनों बातों का मामला केस कोर्ट में नहीं लड़ा गया था, वो जमीन विवाद था जो निपट गया, जमीन चली गई सरकार के पास, सरकार के कब्जे में दे दी गई, इट हैज बीन सीमेंटेड कॉन्क्रीट 2.77 एकर्स भारत सरकार के पास चली गई है, रामलला विराजमान के बाद रामलला विराजमान को दे दी गई है, ठीक है, रामलला ही तो मेरी भारत सरकार चला रहे, लेकिन कहने का मतलब वो पूरी दुनिया चला रहे, सर सुन लीजिए ना आप, वो पूरी दुनिया चला रहे हैं, आप गलत साइड मत बोलिए ना सर, 2.77 एकड़ याद रखिए कि जो स्ट्रक्चर की बात है वो किसी भी केस में लड़ा नहीं गया, अवार्ड जरूर हो गया इस जजमेंट, नहीं क्यों नहीं लड़ा गया, बिल्कुल लड़ा गया, इस जजमेंट में अवार्ड हुआ सर, आप मुझे सर आप प्लीज सर आप गलत साइड मत बोलिए, रामलला तो यही कह रहा है, मुझे एक बात बताइए विष्णु जैन, अच्छा ठीक है आप ये कह रहे गलत नहीं, मुझे एक बात बताइए आप दिखा सकते हैं क्या टाइटल ऑफ द लैंड स्ट्रक्चर से अलग हो सकता है जिसके ऊपर स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है विष्णु हुआ है सर, इसका मतलब टाइटल ऑफ द लैंड, टाइटल ऑफ लैंड ये वहां केस लड़के आए ना, हां आप केस लड़के की लड़ाई लड़ लेते सर, सर आप लैंड की लड़ाई लड़ रहे थे 2002 में जिसमें कहा गया कि आप फाइंड करिए, वो सब पता है, आप सवाल तो सुनिए, हां बताइए आप अपनी प्रेयर दिखाइए प्लीज, ग्रांट परमिशन टू बिल्ड राम टेंपल आपकी किस पिटीशन में सर, राम टेंपल सूट नंबर 5 में, मैं बता रहा हूँ सूट नंबर 5 में दिखाइए ना, मैं तो सूट की कॉपी लाया नहीं हूँ, जजमेंट की कॉपी लाया हूँ, जजमेंट की कॉपी आप सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट मानेंगे निशान जी, सुप्रीम कोर्ट सूट नंबर 5 में आप क्या कंटेस्ट कर रहे हैं, सूट नंबर 5 में बात, सूट नंबर 5 की मेंटेनेबिलिटी पे फिर वही अखाड़ा को बाहर निकाल दिया सर, मुझे क्या लड़ रहे हैं ना, फिर मुझे आप क्या लड़ रहे हैं, शांत वर्मा सूट नंबर 5 पर तो निर्भय अखाड़ा को बाहर निकाल दिया गया, वर्मा मेरी तो वही चैलेंज हो गया ना, नहीं एक सेकंड सर मुझे एक बात बताइए, ये तो वही चैलेंज हो गया, ये तो सुबह ही है तो वही चैलेंज हो गया, आप अपनी पैर में दिखाइए, नहीं नहीं मुझे एक बात बताइए, एक सेकंड विष्णु
विष्णु विष्णु एक सेकंड, ये पहले प्रेयर नहीं, नहीं सर, पहले आप प्रेयर में मंदिर नाम का लफ्ज नहीं आने देते थे, आज मंदिर को चैलेंज करके कह रहे हैं प्रेयर में दिखाइए कि मंदिर कहते थे नहीं, तब आप कहते थे सिर्फ टाइटल सूट है, जिसके ऊपर टाइटल आ गया वो टाइटल लैंड को जिस तरीके से इस्तेमाल करना चाहे करे, अगर आपका बिलीव है कि राम वहां थे, टाइटल आपका हुआ तो मंदिर बना लीजिएगा, आज कह रहे हैं मंदिर कह लेके नहीं सर, वो हाथ पकड़ के थ्रोन में रोक रहा था कि आप प्रेयर क्या लिखे, सर ये तो मैं रिपोर्ट किसी ने हाथ पकड़ के रोका कि आप कैसे हुई, बिकॉज सिविल सर पहले आप मंदिर का नाम नहीं कहते थे, नहीं सर ये पहले टाइटल सूट से आगे नहीं बढ़ते थे, आज आपको मंदिर के नाम पे, हाँ सर लेकिन आप मंदिर के नाम पे आपके प्रेम में मंदिर को देता हूँ, सुबह एक सेकंड मेरे को सबको थोड़ा थोड़ा टाइम दे दो, ओके फाइन सर, वर्ड हुआ सर ठीक है, सर ये जफर याब जिलानी की तरह हो गया सर, ये ओके ठीक है, ये जफर याब जिलानी की तरह हो गया, नहीं नहीं सुबह ही ये जफर याब जिलानी की तरह हो गया, जहाँ 1528 तक तो मस्जिद कोर्ट करते हैं वो 1949 तक, उससे पहले जब कोर्ट अपनी जजमेंट में लिखता है गुरु नानक देव भी यहां पर आए, गुरु गोविंद सिंह भी यहां पर आए, ट्रेवलॉग भी लिखता है, विडन से लिखता है कि क्यों ये राम जन्मभूमि है, उसका जिक्र मुसलमानों को करके नहीं बताते हैं, तो हिपोक्रेसी है कि नहीं है मुझे बताइए सुभी। अरे सचिन इनकी हिपोक्रेसी इस पूरे लीगल डिस्प्यूट में एक बार नहीं सौयों बार सब लोगों के सामने मीडिया के थ्रू आई है, हम लोग एक बार नहीं पचासियों बार ये देख चुके हैं कि इन लोगों ने कैसे लटकाया है, भटकाया है, मैनिपुलेट करा है, बोला झूठ बोला है, कुछ बोल के मुकरे हैं, आगे गए हैं, पीछे गए हैं, पहली बार नहीं हुआ है, लेकिन ये यहाँ पे डिबेट देख के मुझे कहावत याद आ रही है कि जिसका काम उसी को साजे और करे तो डंका बाजे, जो सुप्रीम जो उच्चतम न्यायालय के जो जजेस बैठे हैं जिनको हम पंच परमेश्वर की नजर से हम देख रहे हैं, उन्होंने बैठ के वहां पे एक जजमेंट दिया है, सर्वसम्मति से फैसला आया है, हर चीज उन्होंने देखी है, आप यहाँ पे बैठ के सर रिव्यू को विक्टिम कार्ड खेलने में तकलीफ है, रिव्यू को विक्टिम कार्ड खेलने में तकलीफ है, रिव्यू को जो पार्टी कहती है कि मैं चाहती थी कि डिस्प्यूट शांत हो जाए उसको उसको नॉन मुस्लिम बता करके तो आप क्या बोलेंगे, गैर हिंदू कर दिया ना सर, कानून कोशिश यहाँ की नहीं है, कोशिश वहाँ से भी है, इसका मतलब ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है, तो और क्या है, कोशिश यहाँ की यहाँ मुसलमान मुसलमान करने की नहीं है, कोशिश ये भी है कि निर्मोही क्यों नहीं जा रहा, ठीक है मैं खुद कह रहे हैं, अच्छा ठीक है, अच्छा निशान सुनिए एक सेकंड, बोलिए शांति से मेरी बात सुनिएगा प्लीज, मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि यहाँ पे हम बैठ के जजेस ना बने, 500 साल केस लड़ा गया है तो पूरा प्रॉपर हर चीज देखी गई है, दूसरी चीज जो लोग जो फिर ये बीच में बोले जो लोग रिव्यू सचिन ने बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रही है उनको बोलिए चुप होकर सुनेंगे, बिल्कुल मैं ये कॉन्स्पिरेसी आपको एक्सपोज कर रही हूँ, प्लीज मुझे इन अनइंटरप्टेड कुछ सेकंड्स दीजिएगा, चुप रहिए, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो कि इसमें रिव्यू और इस तरह की चीजें करने की बात कर रही है, आप उसका बैकग्राउंड जाके देखिए, वो एक बहुत डाउटफुल संस्था है, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज द्वारा इस देश को खोखला करने के लिए वो बनाई गई है, मैं इंडियन मुस्लिम से अपील करती हूँ कि जाके होमवर्क कर लीजिए कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के स्थापना से लेके आज तक अगर उन्होंने एक भी मुसलमानों के उत्थान का काम किया हो, उन्होंने हमेशा वही मुद्दे उठाए हैं जो भारतीय मुसलमान को भारत से तोड़ते हैं, उन्होंने हमेशा वही मुद्दे उठाए हैं जो भारतीय मुसलमान को उसके कल्चर से तोड़ते हैं, संविधान से तोड़ते हैं, ये एक एजेंडा है, ये स्ट्रेटजी है, आपको प्रॉब्लम आपको निशांत वर्मा आपको क्या प्रॉब्लम इससे है, अगर कोई देश को प्रॉब्लम इससे है, आपको प्रॉब्लम इससे है, आपको प्रॉब्लम इससे है, यहाँ पब्लिक पे क्या बोल रहे हैं, एक सेकंड निशांत आप देखिए गलत बातें मत करिए, आपको प्रॉब्लम इनसे है कि 90% के बारे में आप मुस्लिम बोलेंगे, समर्थन नहीं दे रहा,
जिसके कंधे पे रख के बंदूक चलाई, जिसके कंधे पे रख के बंदूक चलाई, जब उसने पूरा एक्सपोज कर दिया, फिर ये कह रहे हैं कि आंकड़ा कहां से लेकर के आई, मुझे बात कह रहे हैं अंसारी को तो साइड में रख दीजिए। मैं केवल अपने प्रारंभ के स्टेटमेंट में ही आपको कहा था कि देखिए इनकी रोजी रोटी, इनकी रोजी रोटी चलती इसी से है जनाब सचिन जी, इनको कहाँ से मिलेगा? ये जो बैठ के टीवी में बैठ के डिबेट कर रहे हैं, जो आप वहाँ आप देख रहे हैं कि वो लगा के रिट पिटीशन जो है उसकी कोशिश कर रहे हैं, ये सारे चीजों की जो कोशिश है, मालूम होना चाहिए कि मैं, आप शांत रहो यार, आपने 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 असूल मान लिया है कि आपको फंडिंग मुस्लिम पर्सनल बोर्ड करता है, इसके बाद काहे के लिए आप कुछ बोल रहे हैं, आपने अभी अभी बोला है आपने, चलिए चलिए चलिए, अरे किनारे लग गया, किनारे लग गया, बीच में बकवास, 350 करोड़ की फंडिंग भारतीय जनता पार्टी को टाटा दे रही है, आप डिबेट को कि मुस्लिम पर्सनल बोर्ड इस तरह के सारे लोगों को फंडिंग का इन्होंने स्वीकारा आपके अंदर जहर बोया जाए और देश के जो एकता है देश उसको मिलता है मुझे तो सिर्फ एक चीज पता है सर, ऐसा है सर, ऐसा है सर, ऐसा है जैसा जफरयाब जिलानी कह रहे थे सर, एक सेकंड शोएब जमाई, मेरे पास वक्त इतना ही है, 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 यहाँ पर ये है कि कहीं ना कहीं क्या ये हिपोक्रेसी नहीं है? सबसे पहले ये, अगर आप ये कहते हैं कि नहीं मैं तो अंतिम अदालत के फैसले तक, जब तक अंतिम फैसला नहीं आ जाता तब तक मैंने कहा था, है ना, तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आपका आपका संवैधानिक हक है, लड़िए, लेकिन अब आप उसे हिंदू मुस्लिम करने की जब आप कोशिश करते हैं, खैर आप नहीं बताते हैं और सिलेक्टिव तरीके से जजमेंट बताते हैं, तो क्यों ना माने मुस्लिमों को मुस्लिमों से ही बांटने की कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं, और बंटवारा पॉलिटिक्स का जहां आपको एंड नजर आ रहा है वहां आपको लग रहा है कि कहीं दुकान बंद ना हो जाए, इस कारण से वो इस दुकान को चलाए रखना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल।